सुबह की धूप थी। झील में दो हंस हमेशा की तरह तैर रहे थे। गांव के लोग कहते थे ये दोनों कभी अलग नहीं होते। लेकिन उस दिन सब बदल गया। एक हंस किनारे पर चुप पड़ा था और दूसरा उसे बार बार चोंच से उठाने की कोशिश कर रहा था। पानी की लहरें भी जैसे थम गईं, शायद उसे पता नहीं था कि उसका साथी अब लौटकर नहीं आएगा। कहते हैं सच्चा साथ वही होता है जो आखिरी सांस तक निभे।